बैक टू द वीडियो। आज के वीडियो में खेलने जा रहे हैं फोर्जा हॉरिज़न 5। तो ये एक ऐसा गेम है जिसके ग्राफिक सिस्टम यार एकदम स्मूथ है, जिसमें हमें कार है और ये ग्राफिक यार भाई सबसे पहले दूसरी को डाउनलोड कर लेंगे। चलो आप सीखिए तो हमारे पहले देख हो रहा है तो चलो और उस पर लिखा होगा गाइस स्टैंड तो कुछ क्या होगा तो चलो हमें फर्स्ट आना है तो अबे भाई कौन सा चलो अबे हाथ चला रहा हूँ लेफ्ट हैंड से कंप्लीट मैं एस की दबा रहा हूँ चलो तो रात में जैसे आप देख रहे हो ये वाईफाई से ये मैं चलो अरे भाई अच्छा गाड़ी में अबे गाड़ी वाले तो जाने के भाई मेरे गाड़ी अबे यार अब भूत पकड़ वाले आ गए यार मेरे को किससे करना आएगा। चलो कभी कोई हट लेकर आया अबे यार हार गए यार सेकंड नंबर पे। चलो ठीक है थर्ड पे तो नहीं है शुक्र मानो ये, वरना थर्ड पे रहे तो लूजर एक इसका नहीं मिलता। तो चलो प्लेन आए वही डर गया अबे अंदर गाड़ी है छोड़ दो फिर से अबे नहीं मेरे को लाके सीधा छोड़ दिया ओए बत्तख लोग बाय बाय अब मेरे को गिरा दो अबे नहीं एडवेंचर यार ट्रेंडिंग यार अब यार चलो नो प्रॉब्लम पानी ओए डूब जाओ और फिर से डूब जाऊंगा अरे नहीं बहुत कम है ये भाई गाड़ी करते रह रहे आएगा क्या है रोडी बनाने के लिए गाड़ी फिर से पानी आएगा आपको पता है भाई मैंने मैप पढ़ रखा है देखा हुआ है अब फिर से आगे आएगा 3, 2, 1 आगे भाई मैंने देख रखा है यार तो चलो फिर से आएगा कोई है गाड़ी अभी हाँ एक गाड़ी क्या था मेरे सामने से दिखता हूँ आगे वो दिख गई गाड़ी दिख गई लिटरली मेरे को दिख गया गाड़ी दिखा गया यार क्या गाड़ी दिख रही है अच्छा सा रोड आ गया चलो मतलब फिसल इतना रहता ना पकड़ा अबे बहुत इतना भयंकर फिसल रहा है अबे गिरता हुए फिर कीचड़ आ गया। चलो देखो दो बार अरे ये कौन सी गाड़ी है अच्छा एडवेंचर गाड़ी ये ऑफ रोडिंग में ये पत्थर इतने बड़े पत्थर को भी चोरी कर देता है ये वाली गाड़ी तब ये वीडियो में भाई मेरी गाड़ी फूट जाएगी मैं पक्का कह रहा हूँ मेरे टायर है पानी की गाड़ी गंदा करता है बाय बाय ओ भाई कितना अच्छा लग रहा है यार गाइस ये ठीक है एक्टिविटी करवा रहे हैं भाई क्या होगा स्पोर्ट्स का ये सही है भाई तो अब सही है अब तो मसाले
गया गाड़ी वाली। तो मैं कहाँ चला रहा हूँ, कहाँ चला रहा हूँ, मैं माउंट इतना बच्चे वाला तो नहीं। एक गाड़ी तो रेत के ऊपर से हो रहा है। देखो गाड़ी गाड़ी कहाँ चली है, पानी छोड़ो जाने दो। चलो अबे भाई ये गाड़ी तो चलो अबे मोड़ फिसल मत जाइए भाई, इसमें बहुत डेंजर वाले फिसलते हैं, इनमें ड्रिफ्ट कर। ओबे नहीं और मेरे ओ भाई क्या मारा पे, एक लाइक होना चाहिए। क्या ड्रिफ्ट मारा भाई, कभी ड्रिफ्ट नहीं कराता, लापरवाही करना, लापरवाही क्या कर रहा हूँ, डी क्यों दबा रहा हूँ, एस दबा रहा हूँ ना, एस दबा एक अपने बेचारों का घर भी खोल रहा है। एक तो गाड़ी के अलग सा वो मॉडिफिकेशन किया ऊपर से, और अबे प्लेन डाला कहाँ चला रहा है यार भाई, रिपेयरिंग है ना 1 करोड़ लगते हैं। हाँ सुपर कार का यही नतीजा है, 1 करोड़ लगता है दोनों में से। और लास्ट में आऊँगा आपको अरे भाई ओके यार हेलो फ्रेंड्स, कहाँ हो, चलो भाई। ओए गाड़ी वाले, ओए जीप लेकर आया, अब क्या करना है भाई मेरे को, जीप करो सुना तो गियर डाउन कर दो, बाय बाय। अब क्या करूँ, ऑटो के भाई तो आइयो मैनुअली वाला अगर छोटे-छोटे गियर डाउन कर दो, वीडियो में नहीं हो तो जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। अगले वीडियो में मिलते हैं, गुड बाय।